एबे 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 पाणीपाग को नहीं आसिला बड़ खबर पुणी सक्रिय है लघुचाप एहार प्रभाव में काले ठारू 15 जिला को येलो वार्निंग जारी करुछि आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र। तेबे वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु जा फल आज पाणीपाग सठिक अपडेट जानि परिबे। तेबे चैनल को सब्सक्राइब करनथिले सब्सक्राइब करबा सहित निजर सांगसाथी समस्त को शेयर कर दियंतु जा फल सेमान मध्य आज पाणीपाग अपडेट जानि परिबे एवं सतर्क मध्य होई परिबे। तेबे चलंतु डेनकर संपूर्ण पाणीपाग अपडेट उपरे नजर पकाइबा। तेबे आगामी 6 दिन पई पाणीपाग स्थित पूर्व अनुमान करी प्रेस रिलीज आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र। तेबे संध्या समय राज्य में अनेक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। तेणु विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी करुछि आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र। तेबे आसंता काली अर्थात जुलाई 30 तारिख पई मध्य किछि जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करुछि आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र। तेबे से जिला गुड़िक हेउछि सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खर्दा, नयागढ़, गंजाम और गजपति एसबु जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। तेबे अत्यंत घड़घड़ी सह झटका पवन बहिबार संभावना रही। 30 रु 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्व अनुमान करा जायछि। तेबे 31 तारिख पई मध्य किछि जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग केन्द्र। तेबे से जिला गुड़िक हेउछि मयूरभंज, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्द्रापड़ा, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खर्दा, नयागढ़, गंजाम और गजपति एसबु जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। पवन बेग 30 रु 40 मिलीमीटर रहिबार संभावना रही बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्व अनुमान करा जायछि। अगस्त 1 तारिख रु 4 तारिख जाए राज्यर विभिन्न जिले में गोटे किंबा दुईटी स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा होबार संभावना रही बोली पूर्व अनुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र। सेपटे अगस्त 5 तारिख रु अगस्त 7 तारिख पर्यंत पाणीपाग रे कोनोसी बड़ परिवर्तन हेबो नाही बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्व अनुमान करा जायछि। तेबे एई थिला आजिरो पाणीपागर सठिक अपडेट। आमे आशा करूछु ए वीडियोटी आपनको पसंद आसीथिबो। प्रत्येक दिन एमिति पाणीपागर अपडेट देखिया पई एबे ही ओडिशा खबर को सब्सक्राइब करंतु एवं आपनको सांगसाथी समस्त को शेयर करि दियंतु जा फल सेमान मध्य आजिरो पाणीपाग अपडेट जानि पारिबे एवं सतर्क मध्य होई पारिबे। तेबे अधिक सूचना पई देखुतांतु ओडिशा खबर।